इसके अंदर आपको इतनी अच्छी परफॉर्मेंस मिलेगी कि ये 16 GB कार्ड को भी बीट कर देगा। अगर आप 12 GB और 16 GB में कंफ्यूज हो तो आपकी आज कंफ्यूजन करेंगे दूर। RTX 5070 एक बहुत ही वैल्यू फॉर मनी कार्ड है। इसकी स्पेक की बात करते हैं, ये 12 GB VRAM के साथ आता है। 6000 से ज्यादा इसमें कूड़ा कोर मिलेंगे। PCI 5 टेक्नोलॉजी के साथ है। DLSS 4 रेडी है और जो आपको वीडियो एडिटिंग, 3D एनिमेशन में आपकी फुल हेल्प करेगा। आपके पैसे भी बचाएगा। अगर आप AMD में जाओगे 9070 XT में तो उससे कम से कम 10,000 रुपये आपको नीचे मिलेगा। 9070 XT बहुत अच्छा कार्ड है, 3 GB VRAM के साथ है। बट जहां बात आ जाती है AI टूल्स की, 3D एनिमेशन की, तो वहां पे ये इतना परफॉर्म नहीं कर पाता जहां पे यहाँ पे RTX आपको NVIDIA 5070 परफॉर्म दे सकता है। और प्राइस की भी बात करेंगे तो ये 80 से 85,000 का मिलेगा। ये आपको NVIDIA वहीं मिल जाएगा 70 से 75,000 का। आपका पैसा भी सेव करेगा। वैल्यू फॉर मनी कार्ड है। ये हमारी कोई प्रमोशन वाली कोई स्कीम नहीं है। ये हमारे जो कस्टमर के एक्सपीरियंस है वो आपसे शेयर कर रहे हैं, भी आपका पैसा बच सके, ज्यादा से ज्यादा आपको चीज अच्छी मिल सके। अगर आप दोनों में से कोई भी कार्ड यूज कर रहे हैं तो मुझे आप कमेंट में बताओगे आपके इन दोनों कार्ड के बारे में क्या रिव्यू है।